हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर फ़ोन पर आवाज़ साफ़ नहीं आ रही है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स नाम का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखिए जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है। फिर अब थोड़ा नीचे आएंगे और यहाँ पर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो जैसे ही थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है, फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर देना है। फिर यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। ऐसा करने से आपका कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। इतना कर लेने के बाद होम स्क्रीन पर आना है। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो डॉलर वाला ऐप है, इस ऐप पर कुछ सेकंड के लिए टच करके रखना है, लॉन्ग प्रेस करना है तो यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। उसी सेटिंग्स पर आ जाएंगे, यहाँ से फोर्स स्टॉप कर सकते हैं। देखिए जो फोर्स स्टॉप हमने कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर डाटा यहाँ से कर सकते हैं। तो इतना कर लेने के बाद अब अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। फिर आप जब भी कॉल पर बात करेंगे तो जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। तो गाइस इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।